क्या हुआ? झूठे बेरों को खा गए राम लाला, झूठे बेरों को खा गए राम लाला, झूठे बेरों को खा गए राम लाला, झूठे बेरों को खा गए राम लाला। मुझे दे दो भजन वाली वो माला, मुझे दे दो भजन वाली वो माला, हरे ला दो भजन वाली वो माला, हरे ला दो भजन वाली वो माला। जो माला हनुमान ने फेरी, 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 जो माला हनुमान ने फेरी। क्या हुआ? देखो लंका को पल में जला डाला, देखो लंका को पल में जला डाला, देखो लंका को पल में जला डाला, देखो लंका को पल में जला डाला। हरे ला दो भजन वाली वो माला, हरे ला दो भजन वाली वो माला, गुरु ला दो भजन वाली वो माला, गुरु ला दो भजन वाली वो माला। सद्गुरुदेव भगवान की फेरी भाई मीरा ने फेरी, मीरा ने फेरी भाई मीरा ने फेरी। क्या हुआ? देखो हृदय में आ गए गोपाला, देखो हृदय में आ गए गोपाला, देखो हृदय में आ गए गोपाला, देखो हृदय में आ गए गोपाला। मुझे दे दो भजन वाली वो माला, मुझे दे दो भजन वाली वो माला। देखो चीर बड़ा गए नंद लाला, देखो चीर बड़ा गए नंद लाला, देखो चीर बड़ा गए
बिहारी लाल की। बोली श्री वृंदावन बिहारी लाल। अब ध्यान रखना, ये जो भी कुछ है ये सब माला का ही खेल है। खूब भगवान की माला जपो, खूब जपो। आप देखना कोई केवी दे क्यों जपते हो, क्या होता है माला जपने से, उनसे कहना, उन भक्तों से पूछो, उनसे पूछो क्या होता है। हनुमान से पूछा, केवरे तुझे तो कहा ही नहीं था कि तू लंका जला के आ जाना, फिर तूने क्यों निपटा दिया। उन्होंने कहा साहब ये माला का खेल था, हमने कुछ भी नहीं किया। हम तो केवल बोले महात्माओं के पास कोई धन नहीं है साहब, दुनिया का कोई धन महात्माओं पर नहीं था, पर जो चला जाए, धूनी रमी रहती थी, महात्मा ने धूप उठा के दे दी, ले बेटा ये भभूति ले जा, तेरा कल्याण हो जाए। क्यों? उनने कहा ये मेरे माला के तप का प्रभाव है, ये भभूति जो है वो तेरे भविष्य को बदल देगी। तब आपसे आज कह रहे हैं जपो उस माला को, और वो माला को जपते जपते उस स्वर ब्रह्म का ज्ञान हो जाए। आज प्राणनाथ स्वर्ग जैसे राज्य से भी छीने गए। रोते रोते देवता बृहस्पति जी के पास पहुंचे। बृहस्पति जी ने पुनः स्वर्ग के खोए हुए राज्य को दिलाया। बलि को भी मार दिया युद्ध में, बड़े बड़े राजा मर गए, पर कहते हैं गुरु मेहरबान तो चेला पहलवान। गुरु जी की कृपा हो जाए सब कल्याण हो जाए। दैत्यों के जो गुरु हैं वो शुक्राचार्य जी हैं, देवताओं के जो हैं वो बृहस्पति जी हैं। शुक्राचार्य जी ने अपनी संजीवनी विद्या के बल पर मरे हुए दैत्यों को भी पुनर्जीवित कर दिया। बलि महाराज कहते हैं गुरुदेव एक बात बताओ। बोले क्या? बोले गुरुदेव एक बात बताओ, ये राज जो हमसे चला गया ये राज्य कैसे मिलेगा, ये खोया हुआ राज। उन्होंने कहा बेटा भगवान को इस सृष्टि में सबसे ज्यादा प्रिय अगर कोई है तो वो है ब्राह्मण। सबसे अधिक प्रिय भगवान को कोई है तो वो है ब्राह्मण। मैं अपनी ओर से नहीं कह रहा हूं, भगवान वेद कह रहे हैं ब्राह्मणोष मुख मासी